ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਬੋਲੀ ਨਾ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਦੀਵਾ ਖੁਦ ਜਗਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਵਾਕਈ ਖੁਦ ਜਗਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਲੀ ਦਾ ਕੰਮ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਭਰ ਭਰ ਮਸ਼ਕਾਂ ਪਾਵੇ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੰਮ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲਾਉਣਾ ਲਾਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਲਾਵੇ, ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਬਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਿਆ ਐਂ, ਜਦੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਸਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ। ਬਸ ਐਂ ਕਿ ਚਲੋ ਲੱਗੀ ਜਾਂਦਾ, ਵਧੀਆ ਲੰਘੀ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੋ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਜਦੋਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਵੀ ਕਰਨਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਕੱਲਾ, ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਇਹ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਸੀਗਾ ਮੈਨੂੰ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਸੀਗਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਜੋਬ ਛੱਡਤੀ ਸੀ। ਚਿੱਟਾ ਕੁੱਕੜ ਬਣੇ ਰੇਤੇ ਚੰਨਵੇ, ਹੋ ਚਿੱਟਾ ਕੁੱਕੜ ਬਣੇ ਰੇਤੇ, ਹੋ ਰੇਸ਼ਮੀ ਦੁਪੱਟੇ ਵਾਲੀਏ, ਓਏ ਮੁੰਡਾ ਆਸ਼ਿਕ ਤੇਰੇ ਤੇ ਸੁਣੀਏ, ਓ ਮੁੰਡਾ ਆਸ਼ਿਕ ਤੇਰੇ ਤੇ। अच्छा, जब आपने अमृतसर में ज्वाइन किया था 2008 में, तो कौन सी डेट को ज्वाइन किया था? मैंने 2008 याद है, डेट नहीं मैंने याद यार। तुक्का ही तो मारना है। तुक्का उदों गर्मियां सी पता नहीं गर्मी नहीं यार, मैंने बिल्कुल नहीं याद। तू आज पूछा जी मैंने, तो आज 14 साल बाद यह चीज मेरे माइंड च आई यार, मैंने भी पता लगी, मैंने भी नहीं पता। ਕਹਿੰਦੇ ਖੁਆਇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਦੇ ਕਦੇ ਫੁੱਲ ਚੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਖੁਆਇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਦੇ ਫੁੱਲ ਕਦੀ ਚੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀ ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਟਾਣੀ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਹਿਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਰਮਾਂ ਦੀ ਟਾਣੀ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਹਿਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਲਾਂਬੇ ਦੇਣ ਨਾਲ ਹਨੇਰੇ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਦੀਵਾ ਅਤੇ ਸੱਜਣਾ ਆਪ ਹੀ ਜਗਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। ऐसे ही एक शख्स आज हमारे बीच है जिन्होंने रेडियो की दुनिया में अपनी मेहनत और लगन से नाम कमाया है। हेलो आरजे जसी, किवें हो तुसी? एन आपा बढ़िया, एन ठीक ठाक। तुसी गल बोली ना अपने हिस्से का दीवा खुद जगाना पैंदा है, वाकई खुद जगाना पैंदा है, पर इहदे उत्ते मेहर परमात्मा की होनी चाहिए है। कहिंदे माली का कम पानी देना भर भर मशकां पावे, अल्लाह का कम फल फुल लाउणा लावे या ना लावे, मर्जी उहदी हुंदी है। ਪਰ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਬਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਹੋ ਜੇ ਤਾਂ ਫਲ ਫੁੱਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂ, ਸੋ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਇਸ ਜਨਮ ਦਾ, ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜਗਾੜ ਰੱਬ ਨੇ ਦਾਣੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਭ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜੱਸੀ ਚੱਲ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਿਕਲ ਜੂਗੀ। ਯੈਸ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਬੱਲੇ ਬੋਲੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਆਪਨੇ ਆਪਣੀ ਜੋ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜੋ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਐਮਏ ਇਨ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਕਰੀ ਹੈ, ਐਮਏ ਇਨ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਨੇ ਐਜ਼ ਅ ਟੀਚਰ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ। ਯੈਸ। ਤੋ ਵੋ ਆਪਕੀ ਜਰਨੀ ਕੈਸੀ ਥੀ, ਕੈਸਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਥਾ ਆਪਕਾ? ਮੈਂ ਨਾ ਜਦੋਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਸਾਡਾ ਸਪੋਰਟਸ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਕਾਲਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਵੀ ਯਾਰ ਚਲੋ ਇਹ ਅਗਲੀ ਕਲਾਸ 'ਚ ਜਾਣਗੇ, ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਖੇਲਣਗੇ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਸਾਡੇ ਲਈ। ਤਾਂ ਕਾਲਜ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੇਡ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੀ ਦੇਖਣਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੇਡ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਹੁਣ ਨੈਕਸਟ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸੀਨੀਅਰ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਅੰਡਰ 18 ਫਿਰ ਅੰਡਰ ਇਹ ਵਾਲੀ ਮਤਲਬ ਸੀਨੀਅਰ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਵੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਔਰ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਫ੍ਰੀ, ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਵੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਫ੍ਰੀ। ਕਾਲਜ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੈਂਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀ ਟੀਮ ਬਣੂਗੀ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਪਲੇਅਰ ਹੋਣਗੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਰਨੀ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੰਘ ਗਈ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੱਲ ਬਹੁਤਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਇੰਨੀ ਮਿਹਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕਿਸੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਲੀ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਔਰ ਉਹ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਖੇਡਣ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ, ਸਪੋਰਟਸ ਦਾ ਮੈਚਿਸ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਹੁੰਦਾ।
ਜਦੋਂ ਐ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜਨਵਰੀ ਤੱਕ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਇਗਜ਼ਾਮ ਦਾ ਹੀ ਦੌਰ ਚੱਲਦਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਯਾਰ 2 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਅਖੀਰਲੇ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਕਿ ਯਾਰ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਦੱਬ ਕੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮਾਹੌਲ ਖੇਡਣ ਦਾ ਤਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨੇ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਵੀ, ਔਰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰੇ ਮੈਚਿਸ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ 2 ਮਹੀਨੇ ਪੂਰੇ ਪੜ੍ਹਨਾ, 2-2 ਮਹੀਨੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ 1-1 ਮਹੀਨਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪਾਸ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਪਰ ਪਾਸ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਸੀ 33% ਨੰਬਰ ਆ ਜਾਣ, ਬਸ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਈਏ, ਸਾਨੂੰ ਪਾਸ ਹੋ ਬਸ, ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲੀ ਨਾ ਆ ਜੇ, ਸਪਲੀ ਆਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੱਕ, ਪਾਸ ਹੁੰਦੇ ਗਏ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਲੈਂਦੇ ਗਏ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਮੈਂ MA ਪੰਜਾਬੀ ਕੀਤੀ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ, ਕਿ ਚਲੋ MA ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਹੋਜੂਗੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਸਪੋਰਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਛ ਆਪਾਂ ਮੈਡਲ ਵਗੈਰਾ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲੇ MA ਪੰਜਾਬੀ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰੀਏ ਕਿ ਫਿਰ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਸੀਗਾ ਕਿ ਚਲੋ ਉੱਧਰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉੱਧਰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲਿੱਤੀ MA ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ 'ਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀ, BBA ਕੀਤੀ, MPA ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਉੱਧਰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ, ਫਿਰ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਤਾਂ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਖੇਡਦੇ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਖੇਡ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਨਾ ਬਾਹਰ, ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਰਸ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ, ਫਿਰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਕਰੀਏ ਕੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਕੁਛ ਗੇਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਰਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗੇਮ, ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਖੋ ਖੋ ਖੇਡਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਖੋ ਖੋ 'ਚ ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਵਸਟੀ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਹੈ ਮੈਂ ਅਤੇ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲਿਸਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਗੋਲਡ ਆ ਗਿਆ ਪਰ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗੇਮ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਸਕੋਪ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਸਕੋਪ ਇਹੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਹੁਣ ਟੀਚਰ ਲੱਗ ਜਾਈਏ ਕਿਤੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਟੀਚਿੰਗ 'ਚ ਮੈਂ 2 ਸਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ, MA ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਾਈ, MA ਸਪੋਰਟਸ ਪੜ੍ਹਾਈ, ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਾਈ ਫਿਰ ਮੈਂ, ਅਤੇ ਬਸ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹੀ ਸੋਚਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਬਸ ਮੈਂ ਲਾਈਨਾਂ ਹੀ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰਹੂੰਗਾ, ਓਏ ਟੀਚਰ ਦੀ ਗਰਦਨ ਨਹੀਂ ਦਿਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਕਰ ਆਪਣੀ ਗਰਦਨ, ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਕਰ, ਹੈ ਨਾ, ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਟੀਚਰ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲਾਈਨਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਾਉਣੀਆਂ, ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਕਲਾਸ ਆਊਗੀ ਥੱਲੇ ਸਹੀ, ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮੈਟਿਕਲੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਡਿਊਟੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀਗੀ, ਫਿਰ ਇਹੀ ਸੋਚਦੇ ਸੋਚਦੇ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਯਾਰ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਬਸ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਉਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰੀਅਡ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਹਾਸੇ ਖੇਡੇ ਦੇ। ਤੋ ਆਪ ਮਤਲਬ ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਕੇ ਟੀਚਰਸ ਥੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੇ ਲਿਏ, ਨੋ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਥੇ, ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਥੇ, ਕੈਸੇ ਥੇ? ਉਸ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਹੱਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਮਾਹੌਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਬਾਕੀ ਟੀਚਰਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਹੀ ਹਾਂ ਹੂੰ ਹਾਂ ਹਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਹੀ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਹਿਣਾ ਵੀ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਪੈਣਾ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ 7 ਵਜੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਸਕੂਲ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਬਸ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਐਂ ਰਹਿਣਾ ਐਟੀਟਿਊਡ 'ਚ, ਮਤਲਬ ਟੀਚਰ ਹੋ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਐਂ ਰਹਿਣਾ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਟੀਚਰ ਹੋ ਤਾਂ ਐਂ ਰਹਿਣਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਬਸ ਉਹੀ ਇਸੇ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਤਾਜ਼ਾ ਦੇ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਬੋਡੀ ਨੂੰ, ਫਿਰ ਉਹ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਐਂ ਤਾਜ਼ ਹੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ, ਪਰ ਕਦੀ ਰੂਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੂਹ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਹੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਰੇਡੀਓ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਇਆ। ਯੈਸ, ਤੋ ਐਸੇ ਆਪਕੇ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵੀ ਹੋਂਗੇ ਨਾ ਜੋ ਅਭੀ ਤੱਕ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਟੱਚ ਮੇਂ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਜੈਸੇ ਮਾਨ ਲਓ ਆਪਕੋ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਰੇਡੀਓ ਪੇ ਸੁਨਾ ਤਬ ਉਨ੍ਹੋਂਨੇ ਟ੍ਰਾਈ ਕੀਆ ਹੋ ਆਪਸੇ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਤੋ ਐਸੇ ਕੋਈ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਪਕੇ ਰਹੇ ਹੈਂ? ਪਤਾ ਕੀ, ਹਜੇ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਈਵੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀਗਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ 2 ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਏ ਅਤੇ ਉਹ ਪਾਸ ਲੈਣ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉਸ ਈਵੈਂਟ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੱਸੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ, ਸਰ ਜਬ ਆਪ ਹਮਾਰੀ ਕਲਾਸ ਮੇ ਆਤੇ ਤੇ ਹਮੇਂ ਇਹ ਹੋਤਾ ਥਾ ਕਿ ਆਪ ਕਬ ਕਲਾਸ ਮੇ ਆਓ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਟੀਚਰਸ ਨਾ ਫੇਵਰੇਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਵੀ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀ ਚੱਲੋ, ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦਾ ਟੀਚਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦਾ ਟੀਚਰ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਿਆ, ਐਂ ਜਦੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤਾਂ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਸਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ, ਬਸ ਐਂ ਕਿ ਚਲੋ ਲੱਗੀ ਜਾਂਦਾ, ਵਧੀਆ ਲੰਘੀ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂ, तो आपने बताया कि आप एक खो खो के प्लेयर थे और आपने ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी खो खो चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल भी हासिल। यस यस यस, तो वो कैसा आपका मोमेंट था? उस टाइम सिर्फ उस टाइम कोई पढ़ाई की चिंता नहीं, कोई भी अपने माइंड कुछ और चीज होती थी, सिर्फ एको चीज खो खो, सवेरे उठ के खो खो खेलनी, ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ ਬਸ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਫਿਰ ਖੋ ਖੋ ਖੇਡ ਲਈ, ਫਿਰ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਖੋ ਖੋ ਖੇਡ ਲਈ, ਬਸ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਖੋ ਖੋ ਹੀ ਸੀ, ਬਸ ਗੇਮ ਹੀ ਗੇਮ, ਗੇਮ ਹੀ ਗੇਮ, ਗੇਮ ਹੀ ਗੇਮ। ਸੋ ਉਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਸਾਲ ਦਰ ਸਾਲ ਜਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਗਏ ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਮੈਂ 6 ਵਾਰ ਜੂਨੀਅਰ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ, ਫਿਰ ਸੀਨੀਅਰ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ, ਫਿਰ ਇੰਟਰ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿੰਨੇ 'ਚ ਹੋ ਗਏ ਮੈਚਿਸ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਟਰ ਕਾਲਜ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ, ਫਿਰ ਇੰਟਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ, ਬਸ ਇਹੀ ਟਾਈਮ ਇਹੀ ਲੰਘ ਗਿਆ, ਹਾਸੇ ਖੇਡੇ 'ਚ ਲੰਘ ਗਿਆ ਟਾਈਮ ਇਹ। ਹਾਂ, ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਅਖੀਰਲੇ 1 ਮਹੀਨੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਪਾਸ ਹੋ ਗਏ, ਬਸ ਐਂ ਵਧੀਆ ਲੰਘ ਗਿਆ ਉਹ ਟਾਈਮ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਹਾਂ, तो एक जो टीचर का प्रोफेशन होता है ना, वो काफी अलग होता है आपके एक रेडियो की दुनिया से। हाँ, हाँ। जब आपने
एक चूज कर लिया था कि अब आपको है कुछ अलग करना है अपनी हाँ लाइफ में, है ना? हाँ तो एक होता है ना, काफी रिस्क वाला काम भी होता है, काफी मेहनत भी लगती है, तो वो हाँ टाइम आपका कैसा था? बहुत बढ़िया सवाल है तेरा। एक्चुअल च मेरी स्पोर्ट्स दा, मेरी पढ़ाई दा कोई लेना देना नहीं है मेरे प्रोफेशन नाल, जी मतलब जो डायरेक्टली लेना देना। हर चीज़ तो सीखता बंदा सीखता ही है, पर डायरेक्टली ये नहीं सीगा कि खेड़ के बंदा रेडियो जॉकी बनता है, ये नहीं सीगा कि बंदा सिर्फ पंजाबी या फिजिकल एजुकेशन ये करके बंदा रेडियो जॉकी बनता, कोई नहीं सीगा। पर एक चीज़ जिहड़ी बड़ी कम आई मेरी और लगता नहीं सी इन्ना कम आऊगी, वो सीगी जदों मैं स्कूल कॉलेज दे विच हुंदा सी ना, तां उदों की सीगा मैं होस्टिंग करता सीगा। ओके कदों भी कोई कॉलेज दे विच फंक्शन होना, टीचर्स ने कह देना जसी चलो वाला गाना गा दे, फिर वो गाना गाने चले जाना। उस टाइम की होंदा सीगा जिहड़े थोड़े नाल दे हुंदे आ ना स्टूडेंट्स, यार बेली हुंदे आ, वो थोनू हल्लाशेरी दिंदे जसी वो वाला गाना गा दे, वो गाना गा दे। वो एक्चुअल की सीगा उस मूमेंट नू मैं उस टाइम नहीं समझिया कि यार जदों यार दोस्त हल्लाशेरी दे के मैंने स्टेज पर भेजता, मैं गाता गाना तो उन्होंने सुन लिया, हाँ जी ताड़ियां बज गई है। पर उदे नाल एक चीज़ जिहड़ी हुई, उदे नाल डर दूर हो गया, माइक ते बोलन दा, लोकां सामने गल्लां करन दा, वो डर दूर हो गया। जी वो चीज़ मैनू यूथ फैसटिवल च लैके गई, यूथ फैसटिवल फिर मैं पार्टीसपेट किया। यूथ फैसटिवल दे विच पार्टीसपेट करन तो बाद फिर जदों मैं इधर स्पोर्ट्स वाले स्पोर्ट्स चल ही रही थी उस टाइम, फिर मैंने यह हो गया यार करियर, जो मैं पीटी टीचर लग गया, पंजाबी टीचर लग गया, फिर उस तो बाद मैं करियर की करा की करा की करा, फिर मैंने होया कि यार हाँ मेरी वो जी यूथ फैसटिवल दे विच मैं होस्टिंग करता सीगा, फिर मैंने यह हो गया यार फिर मैं कितने अखबार च पढ़िया रेडियो जॉकी टू बिकम ए रेडियो जॉकी, तो वो अकैडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग दे वल्लों ना एक आया होया सीगा, फिर मैं क्या यार हाँ रेडियो जॉकी हुंदा की है, पहला तो मैं ये पता करा, फिर मैंने पता लगे रेडियो जॉकी एंकर हुंदा है, रेडियो होस्ट हुंदा है। फिर मैंने होया मैं क्या यार मेरा वो किता वा शायद वो कम आ जाए ये, फिर मैं उस तो बाद अगे बढ़िया। हाँ मेरी डायरेक्ट इदा रेडियो वाल इदा नहीं सीगा, पर मेरी वो चीज़ा मैंने कम आ गई रेडियो, बड़ी किक मिली मैंने उतों कि भी यार हाँ ये चीज़ें तो आप करते ही रहे हैं, कोई मतलब अंदर झाका नहीं सीगा। जे अपन कोई वो झाके का फायदा यह होंगे कि मेरे सामने कोई बैठा है वो इंटरव्यू के दौरान जोड़ा मेरी इंटरव्यू ले रहा है उन्हें कहा जस्सी आप इस पर बोल के दिखाओ, तो बोलता डर दूर होया वा सीगा, बस उ फायदा हो गया अपन इदा कह लिए। तो आपने जो अपनी करियर की जो शुरुआत थी 2008 में अमृतसर में 94.3 में आए यस यस है ना, फिर उसके बाद आप जलंधर चले गए थे 92.7, यस यस यस, फिर उसके बाद आप चंडीगढ़ आए, आप एक शो भी कर रहे हैं अभी आरजे गगन के साथ यस ऑन चंडीगढ़, यस और यस, आपका एक संडे का एक शो आता है हाँ डोल बजता जिसमें आप पंजाबी इंटरव्यूज भी करते हो, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आज आपको कैसा लग रहा है ना, आज आप क्वेश्चंस का जो है आंसर दे रहे हो, आज आप उस सीट पर हो और आज मैं आपसे आंसर्स मांग रही हूँ उस चीज के। पता की है अंकिता, असी हुण तक सवाल बढ़ाते हैं जो असी सैलिब्रिटी की इंटरव्यू करनी होंगी है, प्रैप करनी होंगी है। अज जो मैं इतने जवाब देने से मैनू खुद नहीं पता, मैं यार मैं की पूछा जाऊगा, मैं यार चलो जो पूछे असी ना अपने सोच कहने होंने गल दिलों कढ़ो बाकी रब ते छड्डो, हुण मैनू यह मैं यार आप गल दिल तो कढ़ांगे बाकी रब ते छड्डांगे, मैं जो सवाल आने देखी जाऊगी आप दिलों जवाब देने, मैं हुण भी आप नॉर्मली गल कर रहे हैं कि यार ये चीज़ इदा हुई सो इदा हुई, मतलब सो इदा चलता। तो जो जब आप इंटरव्यूज वगैरह कंडक्ट करते हो है ना, तो उस टाइम पे आपकी क्या प्रिपरेशंस रहती है? प्रिपरेशन उही होंदी है जिहड़ी आपां स्कूल टाइम दे विच अपने जदों तक एग्जाम नहीं हो जाता ना जी उदों तक तुहानूं टेंशन है, उदों तक तुसीं जिन्ना भी पढ़ी गए, जे किसी एग्जाम तो पहला 2 दिन की छुट्टी है तो वह 2 दिन थोड़े लंघने औखे हो जाते हैं कि यार किदा लंघना किदा लंघना, थोड़ा जिहा पढ़ लिया थोड़ा जिहा सौं लिया थोड़ा जिहा पढ़ लिया थोड़ा सौं लिया थोड़ा जिहा, यही प्रैपरेशन हुंदा, थोड़ी जी प्रैप कर ली फिर की करा यार की करा की करा, फिर थोड़ी फिर प्रैप कर ली फिर की करा की करा। इंटरव्यू जदों तक इंटरव्यू हो नहीं ना जाता उदों तक कोई कम चंगा नहीं लगता जी, जदों इंटरव्यू होंदी है सा जाता ना, उदों तक रोटी खानी चंगी लगती है, उदों तक ही हाँ हूँ भी करना चंगा नहीं लगता, क्योंकि इंटरव्यू देने वाले का एग्जाम नहीं है कला, इंटरव्यू लैन वाले का एग्जाम भी है जी, तुसी की पूछ रहे हो किस तरीके नाल पूछ रहे हो ये बहुत मायने रखता है जी हाँ। सो इस करके वो प्रैप जिहड़ी है ना, वो प्रैप कहिंदे ना कि फिल्म आपां 2.5 घंटे च देख के बाहर आ जाते हैं, पर उन्हूं बनन नूं 2.5-2.5 महीने या 2.5-2.5 साल लग जाते हैं। सो यही इंटरव्यू है, इंटरव्यू चाहे 15-20 मिनट की होवे पर उन्हूं प्रैप करन दे लई तुहानूं 2-2-3-3 दिन लग जाते हैं जी।
यही चीज़ है बस वो टाइम ज़्यादा लेंदी है, पर यह कि अज भी मैनू चाहे अज 14-15 साल हो गए मैनू, पर अज भी मैं इंटरव्यू लेनी होंगी है ना तो मैं उन्नी ही नर्वस अंदरों में होंगे, उन्नी ही मैनू अंदरों चल रहा होंगे यार मैं की तैयारी करा, आ भी पुछ ला कुछ रह ना जा भी कुछ हो ना, यह मैं ये चीज़ें सोचता रहना, पर मैं लगता ये चीज़ होनी चाहिए। जिहड़ा बंदा अपने प्रोफेसन के प्रति ईमानदार है, अपने प्रोफेसन बहुत सीरीयसली लैंदा, वो चीज़ वो थोनों कुदरती जिन्ना थोड़ा प्यार होगा तो जे जिथे प्यार होगा उत्थे डर भी होगा, प्यार होगा तो डर इस गल का उस तो खोण का डर है कि यार मैं कितने ये सवाल को खो ना देवा, मैं ये सवाल भी मैंने मिल जाए, ये सवाल भी मैंने मिल जाए, सो इस करके ये चीज़ इदा बनी रहती है। तो आपने बताया था कि आपने अकेडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग से जो है अपनी ट्रेनिंग करी है ना, हरदीप चांदपुरी सर की गाइडेंस में बहुत चीजें सीखी होगी, तो वो ट्रेनिंग पीरियड आपका कैसा रहा था? पता कि कुछ परसन ऐसे होंगे जिहड़े अपने आप दे विच एक इंस्टीट्यूट होंगे जी। देखो हुण तां आपां कुछ मिनट गल्लां करनी है, हरदीप सर दे कोल जो मैं पहली बार गया सी ना अकैडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग दे विच, तां उदों मैनूं इह सीगा, मैं सर नूं सीधा पुछिआ सी, मैं कहा सर इदां इदां मैं इह इह चीज़ां कीतीआं होईआं, अपनी मेरी क्वालिफिकेशन ये है, तो मैं इदा यूथ फैसटिवल किया सर, रेडियो जॉकी बनने के लिए जो जो चाहिए है ना सर, सर मैं दस दो, मैनू बस रेडियो जॉकी बनना, वो कहते बस ठीक है जो जो अं कहते रहेंगे तो उमें करी चल। फिर की होया, फिर उन्होंने मैं जिमें जिमें दसिया फिर मैं उमें भी किया भी, पर उन्होंने मैं बहुत पॉलिश किया, मैं पता नहीं होंगे लिंक होंगे कि सू तो यह भी नहीं पता, रेडियो जॉकी एक घंटे के अगर 4 बार बोलता है 2 मिनट जो बोलता है तो उन्होंने लिंक कहें, सूँ यह भी नहीं पता होंगे सर, फिर सूँ उन्होंने पॉलिश किया कि भी 2 मिनट के 20 मिनट की गल करनी है, 20 मिनट की लंबी गल नूं तुसीं 2 मिनट के पिरोना है, फिर वो 2 मिनट के पिरोना सिखाया मैं हरदीप सर ने, तो उदों फिर जिहड़ियां क्लासिस होंदियां सी फिर उतों पता लग गया कि रेडियो जॉकी बनने के लिए पर्टिकुलर आ चीज़ चाहिए है, फिर असी वो चीज़ तैयार की, वो चीज़ बनाई, फिर उस तो बाद अगे दौर चले सारा ऑडिशन का, और कुछ जिवें हिंदी च क्योंकि ब्लड च पंजाबी है पर हिंदी थोनों आनी चाहिए है, तो कुछ फिर मैंने हिंदी के लिंक्स बनाने, फिर मैंने ताकि मिक्स हो, ऐसा ना हो कि आप वहाँ पे सिर्फ प्योर पंजाबी ही अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हो, अगर आपको ज़रूरत पड़े तो हिंदी भी बोलनी चाहिए, तो मतलब फिर असी हिंदी भी बोलना सीखी होते, मतलब प्रॉपर एक लिंक रेडियो जो कि अगर हिंदी बोलूँगा थोड़ा बहुत पंजाबी चलक हो जाए पर अच्छा लिखनी चाहिए थोड़े तो हिंदी, फिर वो भी सीखिया असी, वो सारा कुछ उतो सीखिया, वो तो मेन जड़ होगी ना साड़ी अकैडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग हरदीप चांदपुरी सर दे अंडर, वो तो साड़ी जड़ है, वो तो बाद फिर पौधा उग गया रेडियो का, फिर उस तो बाद टाणियां ते फल फूल लगे, फिर उस तो बाद असी मान रहे हैं बिल्कुल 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 अंकिता। तो जो आपने अपनी ट्रेनिंग करी थी एकेडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग में, तो उसी के साथ साथ जो आप अपनी जॉब भी कंटिन्यू कर रहे थे हाँ। है ना, तो एक होता है ना कि सुबह से लेके शाम तक आप एक टीचर हो हाँ। शाम के टाइम आप एक स्टूडेंट बन जाते थे, यू नो एक दिन में आप दो दो रोल प्ले करें हाँ। तो वो कैसा टाइम था आपका? ओ बहुत बढ़िया सवाल है, एक कुछ टाइम का पीरियड सीगा जी, मैनू उस टाइम दे पीरियड दे विच फैसला लेना सीगा की कीता जावे, फिर मैं जॉब छड़ती सी, एकेडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग में ज्वाइन किया, कुछ महीने लाए, कुछ महीने लाने तो बाद मैनू दिखण लग गया जिमें जिमें मैनू हरदीप सर गाइड करते सीगे उवें उवें मैनू दिखण लग गया, जो वो मैनू हरदीप सर इंटरव्यू लई भेजते सी ना कि, फिर मैनू इन्ना पता लग गया कि आपां इंटरव्यू दे विच किते स्टैंड करते हैं, देख अगर 100 बंदे इंटरव्यू देने जा रहे हैं ना, तुसीं बैठे हो 100 दे विच, जिहड़ा इंटरव्यू लै रहे हैं तो थोनों पता लगन लग जाता कि असीं टॉप 5 दे विच हैगे हैं, जदों मैनू पता लगन लग गया कि यार आपां टॉप 5-7 दे विच हैगे हैं, फिर मैंने ये यार मैं हूँ मैं सीरीयसली लै सकता, अगर मैं टॉप 70 दे विच हुंदा 70वें नंबर पर हुंदा फिर मैं 50-50 यार नहीं यार बनेगी नहीं बनेगी, पर मैं इन्ना पता सीगा जो तो गाइड करते सानू हरदीप सर कि भी असी यार टॉप 7 दे विच हैगे हैं, पता लग गया यार बंदे नूं अपने, तो फिर सानू ये सीगा यार कि हूँ मैं चंगी तरह इधर आवां, फिर मैं जॉब छड्डती, फिर मैं जॉब छड्ड के आया, और ये रिस्क सीगा जॉब छड्ड के, अगली जॉब मिली नहीं पर उस तो पहला अकैडमी ऑफ ब्रॉडकास्टिंग ज्वाइन किया, अगली जॉब मिली नहीं हजे, पर भरोसा सी अंदरों कि रब मेहर करूगा, रब कृपा करेंगे, रब ने कृपा की हरदीप सर मिले,
ਇਹ ਮੇਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਬੱਬ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕੁਦਰਤੀ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਸਬੱਬ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਅਕੈਡਮੀ ਆਫ ਬ੍ਰੋਡਕਾਸਟਿੰਗ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਹਰਦੀਪ ਸਰ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ ਸੀਗਾ, ਫਿਰ ਹਰਦੀਪ ਸਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਪੋਲਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਰੇਡੀ ਜੋਕਿੰਗ ਬਾਰੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸਣਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਬੱਬ ਬਣ ਗਿਆ। ਯੈਸ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜੋ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਸੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੋ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਭੀ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। तो आप जो है गुरदास मान साहब जी से काफी प्रभावित हो, है ना, आप उनके गाने भी गुनगुनाते हो, मैंने देखा आप उनको काफी फॉलो करते हो, तो उन्हीं की कुछ लाइंस अगर आप हमें यहाँ पर सुना दें। हो चिट्टा कुकड़ बने रेते चनवे, हो चिट्टा कुकड़ बने रेते, हो रेशमी दुपट्टे वाली ओए मुंडा आशिक तेरे ते सुनिए, ओ मुंडा आशिक तेरे ते। बहुत ही अच्छा। जैसे आप हो गुरदास मान साहब जी के फैन, है ना, आपके भी काफी फैंस रहे होंगे, तो मतलब होता है ना कि घर को जाते वक्त ऑफिस से आपका शो सुनना, कुछ लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं उस चीज का। हाँ। तो कुछ फैंस से आपको गिफ्ट्स भी मिलते होंगे, है ना, तो हाँ। आपके कुछ ऐसे मोमेंट्स कुछ आपको इमोशनल कर दिया या फिर कुछ फनी मोमेंट्स आपके रहे हो? एक्चुअली जदों रेडियो जॉकी एक तरह का एक ना मतलब तुसी लोकल लोगों नाल जुड़दे हो, जेडे तुहानू रेडियो दे थ्रू सुनदे है, ये बड़ी कमाल दी गल हुंदी है, ये भी परमात्मा दी मेहर हुंदी है। साडी आवाज़ जा रही है लोगों तक, आवाज़ सुन के कोई प्रभावित हो जाए, किसी नूं चंगी लगे वो आवाज़, और वह नैक्सट स्टैप वह फैन बनन वाल वधे, ये बड़ी कमाल की गल हुंदी है। और बहुत लोग ऐसे हुए जिहड़े साडे फैन बनते हैं, और मतलब जदों वो सानू मिलते हैं ना, वो गिफ्ट ले आते हैं, फिर असीं उन्हां नूं रोकते हुंदे हैं। पहली बारी तो चलो यह होंगे कि चलो बंदे का प्यार हो गया, जदों वो हर महीने गिफ्ट ले आने लग जाए, फिर सानू चिंता हो जाती है कि यार क्यों ज़्यादा इन्ना ज़्यादा ना कर, बाबा अब तो अपनी लाइफ जी, अपनी लाइफ तेरा स्ट्रगल चल रहा है, हर एक का स्ट्रगल चलता हूँ, तू इधर ना ध्यान दे, हर बारी तेनों गिफ्ट लैन दी हो जाती है, ना करो इदा। तो पर कमाल की गल होंगी यार, ये प्यार हों लोगों का, और ये प्यार असी जिन्ना देखते हैं जिन्ना समझते हैं ना, उन्ना हैरान हो जाइए कि यार परमात्मा की खेड है। इदा के बहुत सारे फैन होंगे, एक फैन ऐसा सीगा जिन्हें मेरा इंस्टाग्राम पेज बनाया, तो मैनू पता नहीं कि भी कौन है, और वह बंदा मैनू मिलया नहीं कदे, कमाल की गल है, वह मैं कदे नहीं मिले, बस उन्हें मेरा इंस्टाग्राम पेज बनाया और मेरिया चीज़ा इंटरव्यूज दियाँ या कुछ क्लिप्स चक के अपने इंस्टाग्राम से पा लगे, ये चंगा मैंने बहुत लग्या, पर मैनू यह मैं यार मैं पता तो हो कौन कर रहा है। फिर मैं उन्होंने परसनल मैसेज भेजे, कुछ दिन जवाब नहीं आया, फिर जवाब आए, फिर मैं यार वधिया गल है, वधिया चीज़ कर रहे, पर एक बार मैं आके मिलो तो सी, फिर वो आया नहीं कई बार मिलन, फिर एक बार मैं मिलन आया, मैंने पहली बार देखा सी, मतलब मेरे गल कहने का मतलब यह है कि थोड़ी आवाज़ नाल किसी का इन्ना मोह प्यार हो जाता है कि भी वो थोड़े लिए कोशिशा करता है, तो बस वो कोशिशा ही आपां नूं सोचण ते मजबूर कर दी यार कि वाह भी परमात्मा की खेड है यार कि भी। चलो देखो बॉलीवुड के एक्टर, पंजाबी के एक्टर किसी की शकल देख के प्रभावित होना होंगे या लोग, पर आवाज़ सुन के प्रभावित होना बड़ी वड्डी गल होंदी है। सानू बहुत ब्लैसड है असं यार कि भी परमात्मा की मेहर है कि साड़ी आवाज़ सुन के कोई सानू चंगा मान लैंदा है, मिलता है, बस यही है। हमारी लाइफ में ना ऐसे बहुत सारे मोमेंट्स होते हैं जो हम कभी भूल नहीं सकते, है ना भूलने वाले पल। आपकी लाइफ में भी एक ऐसा मोमेंट था, है ना, जब आप चंडीगढ़ में एलांटे मॉल में एक इवेंट के लिए थे जहाँ सलमान खान जी आए थे। हाँ। है ना, वहाँ पे वो जब गाड़ी की तरफ जा रहे थे, वहाँ पे वो गाड़ी पे तो नहीं बैठे थे। हाँ। वो वापस आए स्टेज पर, आपको हग किया, आपको बोला थैंक्स यार, कैसा फील हुआ था उस टाइम? क्योंकि होता है ना इतने बड़े सेलिब्रिटी जो है जिन्होंने इतना नाम कमाया। हाँ। है वो आपको एक छोटा सा कॉम्प्लीमेंट देकर जा रहे हैं। पता की अंकिता, मैं इन्ना सुन कदे नहीं होया जे मैं उधर सुन नहीं हो गया सी। एक्चुअली सुन भी पता क्या हुआ, मैं जिवें मैं स्टेज पर बोल रहा सी, वो चले गए सी, साडा काम है उदों, वो चले गए, पर असीं लोगों नाल तां गल कर रहे हैं, लोगों का थैंक्स कर रहे हैं, लोगों का धन्यवाद कर रहे हैं कि तुसीं इत्थे आए, वो मैं कर रहा सीगा। पर जो वापस आए ना, वापस आए मेरा ध्यान ही नहीं सी उधर, वो जो बिल्कुल मेरे 2-3 फुट की दूरी पर आ गए, मैं फिर पता लग गया, और जदों मैं पता लग गया ਉਹਨੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੱਫੀ ਪਾ ਲਈ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਸੁਣਨੀ ਸੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਕਹਿ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਹਾ
थैंक्स यार, है ना। जो उन्होंने थैंक्स यार क्या, मैंने ये भी नहीं क्या हुआ कि यार अगों मैं की कहना है, मैं कहा हाँ जी मैं कहा हाँ जी, मैं वही क्या मैंने शायद, तो बस वो सुन हो गया सीगा मैं उदो। बड़ा यार बड़ी नो डाउट बड़ी परसनैलिटी है, पर वो वाकई बड़ा कमाल का मूवमेंट सीगा वो, और स्पैशली ये यार कि जो बंदा चले जाए स्टेज तो थले पर फिर भी मुड़ के आवे और की करना है, सिर्फ थैंक्स कहना आ रहे, बड़ी गल सी यार साडे लिए कि भी सानू सिर्फ थैंक्स कहण आ रहे, चाहे वह दूरों भी कह सकते सी, बस ऐ भी कर सकते सी, पर नहीं यार वो आए जफ्फी पाई थैंक्स भाजी, बड़ा वधिया सीगा यार वो पल, कमाल दी गल सीगी यार। मैं तो अज भी जिवें हुण तो आपां गल्लां चल रही है ना, मैं उस पल च चले गया सुन हुण वाले पल च, बड़ा वधिया सीगा यार वो। काफी बड़ी अचीवमेंट होती है हमारे लिए, छोटे छोटे पल होते हैं। तो अगर जैसे हम अचीवमेंट की बात करें, है ना, आपको काफी अचीवमेंट्स हुई है, तो फॉर्मर जो हमारे चीफ मिनिस्टर थे श्री चरणजीत सिंह चंदन, हाँ जी हाँ जी, उनसे भी उन्होंने भी आपको सम्मानित किया है, हाँ जी हाँ जी, आपको एक कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स दास्तान शहादत, यस, तो वो जो एक मोमेंट होता है हमारे लिए तो देखो काफी अच्छा होता है, लेकिन हमारी फैमिली के लिए एक बहुत ही प्राउड मोमेंट होता है, तो उस टाइम पे आपकी फैमिली का क्या रिएक्शन था? एक्चुअली चीज करद्या नू ना, करद्या नू तो जो मैं दस्या ही हो, अच्छा लै ले की चक्कर हो, चन्नी ने फिर तेन कहते किया सम्मानित, फिर मैं क्या इदा इदा उ ना दास्तान ने शहादत एक बनया तो उस मैं आवाज़ दिती है, उस सारे प्रोजेक्ट के आवाज़ दिती है, अच्छा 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 फिर तेन हूँ चन्नी जानन लग गया, मैं नहीं जानन लग गया, नहीं मैं जानता उन्होंने बस इन्ना ही है, वो मैं नहीं जानता उन्होंने तो मैं सम्मानित किया बस इन्ना ही है, पर चलो ये भी वड्डी गल है नो डाउट, पर फिर घरदियां दे एक बड़े प्यारे जे सवाल होंगे बस यही है, अच्छा तो हूँ तेरी पहुँच चन्नी तक है, पहुँच पूछ तक की होंगी, उन्होंने सू सम्मानित करता बस इन्ना ही होंगे, पर घरदियां दे एक बड़े प्यारे जे सवाल रहिंदे होंगे, सो फिर उन्होंने पूछा, फिर मैं उन्होंने दस्या मैं क्या इदा इदा प्रोजेक्ट बनया दास्तान ए शहादत चमकौर साहब, फिर मैं दिखा के लिया घरदियां नू, घरदियां नू मैं दिखाया उत्थे दास्तान ए शहादत, फिर उत्थे मेरी आवाज़ चलती है, ये भी एक बहुत वड्डी गल है कि ब्लैसिंग होंदियां ने रब दियां कि जिस प्रोजेक्ट दे विच दास्तान शहादत दे विच राहत फतेह अली खान साहब योगराज साहब वड्डियां वड्डियां आवाज़ा कैलाश खेर ये आवाज़ा दे नाल यार मेरी आवाज़ कितने फिट हो रही है, कड्डी वड्डी गल है यार, मेरे लिए तो बहुत वड्डी गल सी यार कि इन्ने टाइम के सफ़र तो बाद कि थोड़ी आवाज़ नूं कितने फिट किया जा रहा, वह भी उन्होंने आवाज़ों के जिहड़ियां लैजेंड्स ने, तो फिर अपने लिए माण की गल सी यार, बहुत वधिया गल सी यार, बहुत वधिया रहा वो सारा सफ़र। तो आपने रेडियो के साथ साथ आपने पीटीसी पंजाबी में भी काम किया है, है ना, तो रेडियो का तो चलो सफर आपका अच्छा था, पर टीवी की तरफ आपका कैसा रहा experience? नहीं वो मैं कोई बहुत ज्यादा टाइम नहीं रहा उथे, वो सिर्फ एक साडा ना टाइप होया सीगा माया एफएम दा रेडियो स्टेशन दा टाइप होया सी उहनां नाल, वो जदों टाइप होया तां सीगा उहनां दे कुछ एपीसोड मैं करने सी, करने मैं रेडियो दे तौर ते सीगे, जुड़िया मैं रेडियो नाल ही सी माया एफएम नाल ही, पर वो कुछ उन्होंने एपीसोड मैं करने सीगे, तो फिर बस वही टाइम रहा, मैं रेडियो कभी छड़िया नहीं, रेडियो तो मैं अज तक रेडियो नाल ही जुड़िया हुआ, पर कुछ टाइप होने के करके उन्होंने कुछ एपीसोड्स मैं किए थे, बस इन्ना ही रहा सीगा वो कोई, पर वो वधिया सी कैमरा फेसिंग सीगा वो, तो रेडियो नाल थोड़ा जिहा हटके हुंदा वो एक्सपीरियंस कि भी थोड़ा जिहा तुहानू कैमरे दे तौर ते अपने आप नू प्रेजेंट करना है, बस यही चीज़ सीगा, बाकी वधिया सीगा वो भी। आपको रेडियो के इसमें काफ़ी मतलब 14 साल ऑलमोस्ट हो चुके हैं ना, तो उस टाइम पे रेडियो कैसा था और अब मतलब क्या चेंजेस आपने देखे रेडियो? ये ना यार चेंजेस रेडियो दे विच तां इही है कि यार जदों असी बैठते हैं रेडियो की तैयारी करन, साडा कंटेंट डेली चेंज हुंदा है, उस टाइम फेसबुक नवां नवां सी, फेसबुक नवा नवा हुंदा सीगा, फेसबुक वाल किसी का ध्यान नहीं हुंदा सीगा, उदों वो टाइम ऐसा सीगा साडे ऑफिस दे विच सानू कहा जांदा अगर किसी ने फेसबुक चलाई तो उसका कंप्यूटर बंद कर दिया जाएगा, और अज फेसबुक पे करो कुछ, फेसबुक पे करते रहो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, मतलब टाइम इन्ना चेंज आ गया है, उस टाइम फेसबुक नवी नवी सी, सारियां जिहड़ियां एप्लीकेशन आई सी नवी नवीं सीगियां उदों, तो फिर उदों उन्हां दा क्रेज़ नहीं हुंदा सीगा, अज कल बहुत क्रेज़ है उन्हां चीज़ां दा, अगर तुसी रेडियो जॉकी हो अगर तुसी टीवी होस्ट हो तो तुसी नाल दी नाल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ते भी
ਉਨਾ ਹੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੋ ਐਕਟਿਵ ਜੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਰੇਡੀਓ ਲਈ 2.5 ਘੰਟੇ 3 ਘੰਟੇ ਦਿੰਦੇ ਆ 4 ਘੰਟੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਐਪਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਤਾਂ ਐਪਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੇ ਘੰਟੇ ਦੇਣੇ ਆ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਪਡੇਟਸ ਸਾਰੀਆਂ ਪਤਾ ਹੋਣ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਕੰਟੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਪਾਉਂਦੇ ਰਹੋ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਰੇਡੀਓ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ 2008 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਪਰ ਉਦੋਂ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਰਲਲ ਚੱਲਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸਾਨਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਬਸ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫਰਕ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਰਿਸਰਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਫੋਨ ਖੋਲੋ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਖਬਰਾਂ ਆ ਗਿਆ ਕੰਟੈਂਟ ਦਾ ਕੰਟੈਂਟ ਜਲਦੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ 'ਤੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ आपने कभी ऐसा कुछ किया मैंने वीडियो देखी थी आपकी है ना कभी नहीं नहीं किया हर बार किया क्या क्या चुराया बस यही होता यार दोस्त जो नाल होंगे ना फिर हौसला भी ताही आता होंगे कि वो कर रहे हैं तो कर मैं तुम्हें एक इंसीडेंट दसदा बड़ा प्यारा इंसीडेंट है असी चार मुंडे कॉलेज टाइम दे विच अपने प्रोफेसर दे करे गए प्रोफेसर जे करे गए प्रोफेसर ने साढ़े अगे जूस रखे तो काजू तो बदम रखे काजू बदम दाखा तो जूस सगा जूस असी पी लिया तो प्रोफेसर साहब अगे बैठ गए असी जिनी देर प्रोफेसर साहब बैठे रहे थोड़ा थोड़ा असी एक एक सिप होंगे है ना बड़े सोफिस्टिकेट एक एक सिप लिया है ना कोच साहब ने कहा प्रोफेसर साहब ने कहा कि लो यार कुछ खाओ पी लो फिर असी एक बदम चक्या इदा फिर उन्होंने थोड़ी देर लिए चले गए कितने बाहर बस फिर मुठ्ठी भर ली ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਲਈ ਚਾਰ ਦੋਸਤ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੱਠੀ ਭਰੀ ਬਦਾਮਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਾ ਦਾਖਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਾ ਕਾਜੂਆਂ ਦੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਯਾਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਆਏਣਗੇ ਯਾਰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਯਾਦ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਲਈ ਐਸਾ ਕਿਆ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾ ਉਠਾ ਨਾਮ ਤੋਂ ਚਾਰੋਂ ਕੋ ਆਏਗਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾਮ ਦਾ ਚਾਰੋਂ ਦੌੜਾ ਚੱਕ ਮੈਂ ਵੀ ਫਿਰ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਲਈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਹੌਸਲਾ ਉਦੋਂ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਚਲ ਆਹ ਹਰਕਤਾਂ ਕੁਦਰਤੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ 'ਚ ਚੰਗੀਆਂ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਅਗਰ ਹਮ ਸਕੂਲ ਟਾਈਮ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੇ ਨਾ ਹਮਾਰੇ ਜੈਸੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਪੇਪਰਸ ਆਤੇ ਥੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਕੇ ਲੀਏ कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते थे जिसके जो आंसर्स जो है ना हमें पता नहीं होते थे लेकिन हम उसमें तुक्का जरूर मारते थे कि चलो कोई नहीं जैसे एमसीक्यूज आ जाते थे हम उसमें तुक्का मार देते थे क्या पता हो ही जाए है ना भगवान के नाम से है ना सही कुछ भी तो आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि आपने एक कोई तुक्का मारा हो है ना और वो बिल्कुल ठीक लगा हो तुक्का हाँ एक्चुअली ना मैं कई बार सेलिब्रिटीज नु पूछता हूं इंटरव्यू के दौरान दो तीन सेलिब्रिटीज में आए हैं मेरे इसमें तुक्के में मैंने उनसे पूछा ऐसा क्या हो गया था कि आपका स्कूल से नाम काटने की नौबत आई मैंने सवाल ये पूछा अंधेरे में तीर मारा तुक्का मारा मैंने ऐसा क्या हुआ था कि आपका स्कूल से नाम काटने का नौबत आई फिर वो कहते उत्तरी आपको कैसे पता चला मैंने कहा वो पता है मुझे मैं बताओ क्यों फिर वो इंसिडेंट बताने लग जाते थे तो वो मेरे तुक्के बड़े कामयाब हुए अच्छा हाँ वो अंधेरे में तुक्का ही होता था मैं कहा यार चल देख ले ज्यादा से ज्यादा क्या बोल देगा सेलब यही बोल देगा नहीं मेरा कभी नाम काटने की यही बोल दे तो वो तीन चार को मैंने पूछा तीन चार ही बोल पड़े कि भाई इसलिए मेरा स्कूल से नाम काटने की नौबत आई तो बड़ा प्यारा वधिया इंसिडेंट होंगे सी हम भी आपके साथ एक ऐसा एक फन सेगमेंट करते हैं ना नाम तो आपने सुना ही होगा मेरे यार तुक्का मारे अरे वाह मेरे यार तुक्का मारे मेरे नाल बहुत जुड़े हुए जी तो मैं कुछ क्वेश्चन जीके के नॉर्मल क्वेश्चंस पूछूंगी आपसे ठीक है आपने उसमें तुक्का माना अगर आपका तुक्का बिल्कुल ठीक लगता है तब तो अच्छी बात है नहीं लगता है तो फिर देखते हैं चलो मैं आंसर आपको बता दूंगा हां जीके जूके मेरी बहुत कट है पर चलो कोई नहीं नॉर्मल से क्वेश्चंस है सर जो गिद्दा है वो कौन से स्टेट का फोक डांस है ये तो कुदरती गल है ये तो बहुत आसान हो गया ना पंजाब दी है तो कुदरती गल है जी जी तो और जो हमारा वर्ल्ड रेडियो डे है वो कब सेलिब्रेट होता है ये वो होता हैगा अपना टिंग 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 जून च होता है मई च होता है अप्रैल एक तुक्का ऐसा तो आप मंडे और फिर जनवरी हर एक चीज बता दो ये मैंने पता सीगा है पर मैं डेट भूल जाना हूं डे भी डे मैं महीना भी भूली जाना हूं
ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਉਦੋਂ ਹੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇਹ ਯਾਰ ਹਾਂ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਜਨਵਰੀ ਜਾਂ ਫਰਵਰੀ ਇੱਕ ਫਰਵਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਅੱਛਾ ਡੇਟ ਬਤਾ ਦਿਓ ਅਬ ਡੇਟ 21 ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੈਲੈਂਟਾਈਨਸ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਅੱਛਾ ਤਿੰਨ ਵੈਲੈਂਟਾਈਨਸ 14 ਅੱਛਾ 14 ਨੂੰ 13 ਨੂੰ ਓ ਯੈਸ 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 ਹਾਂ 13 ਫੈਬਰਰੀ ਜੀ ਅੱਛਾ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਭੁੱਲੂਗਾ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛੂਗਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਊਗਾ 13 ਫਰਵਰੀ ਰੇਡੀਓ ਡੇ ਅੱਛਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੋਸਟ ਪਾਪੂਲਰ ਗੇਮ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੋਸਟ ਪਾਪੂਲਰ ਕਬੱਡੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੋਸਟ ਪਾਪੂਲਰ ਗੇਮ ਕਬੱਡੀ ਹੀ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੋਰ ਗੇਮ ਕਿਹੜੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਾਸ਼ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਗੇਮ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਬੰਟੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੇਮ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਚੱਲ ਜਵਾਕਾਂ ਦੀ ਗੇਮ ਹੁੰਦੀ ਗੁੱਲੀ ਡੰਡਾ ਦੀ ਵੀ ਜਵਾਕਾਂ ਦੀ ਗੇਮ ਹੋ ਗਈ ਯਾਰ ਕਬੱਡੀ ਹੋਈ ਆਪਕੋ ਇਹ ਆਨਸਰ ਕੈਸੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਯਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛੀ ਮੋਸਟ ਫੇਮਸ ਗੇਮ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮੋਸਟ ਫੇਮਸ ਗੇਮ ਜੀ ਕਬੱਡੀ ਹੋਈ ਖੋ ਖੋ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖੋ ਖੋ ਤਾਂ ਯਾਰ ਖੋ ਹੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਖੋ ਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਖੋ ਖੋ ਖੇਡਦਾ ਰਿਹਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਵੈਸੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਅੱਛਾ ਇਹ ਨੋਰਮਲ ਹੈ ਕਿ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਮਿਲੀਮੀਟਰਸ ਆਰ ਦੇਅਰ ਇਨ ਅ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਇੱਕ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਮੈਂ ਕਿਤਨੇ ਮਿਲੀਮੀਟਰਸ ਮੇਰੇ ਸਭ ਹੁਣ ਜੋ ਮੇਰਾ ਅਗਲਾ ਜਵਾਬ ਹੋਗਾ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨਿਕਾਲ ਲਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਭ ਸੇ ਕਮ ਮਾਰਕਸ ਮੈਥ ਮੈਂ ਆਤੇ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਵੀ ਇਹ ਜਵਾਬ ਹੈ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੈਥ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨੰਬਰ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੀਲੀਅਮ ਓਕੇ ਅੱਛਾ ਜਬ ਆਪਣੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ 2008 ਮੈਂ ਕੌਣ ਸੀ ਡੇਟ ਕੋ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਥਾ ਮੈਨੂੰ 2008 ਯਾਦ ਹੈ ਡੇਟ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਯਾਰ ਤੁੱਕਾ ਹੀ ਤੋਂ ਮਾਰਨਾ ਹੈ ਤੁੱਕਾ ਉਦੋਂ ਗਰਮੀਆਂ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਤੂੰ ਅੱਜ ਪੁੱਛਿਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅੱਜ 14 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਆਈ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਹੀਨਾ ਆਪ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਗਰਮੀ ਕਾ ਹੀ ਹੈ ਗਰਮੀ ਕਾ ਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਮਾਰਚ ਗਰਮੀ ਕਾ ਮਹੀਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਜੂਨ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਮੇ ਜੂਨ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅੱਛਾ ਮਾਰਚ ਹੀ ਸਹੀ ਹੈ ਅਬ ਉਹ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੋਗਾ ਆਪਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਚਲੋ ਹੁਣ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਾਂ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੰਕਿਤਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਵੀ ਤੁੱਕਾ ਹੀ ਮਾਰੇ ਤੁੱਕਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਨਾ ਖਬਰ ਉੱਡ ਰਹੀ ਹੈ ਅਬ ਕਿ ਰਣਵੀਰ ਔਰ ਆਲਿਆ ਕੀ ਜੈਸੇ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਅਬ ਉਨਕੇ ਟਵਿਨਸ ਹੋਣੇ ਵਾਲੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਕਿਆ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਲੜਕਾ ਲੜਕਾ ਲੜਕੀ ਲੜਕੀ ਜਾਂ ਲੜਕਾ ਲੜਕੀ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਇਹ ਵੀ ਤੁੱਕਾ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮਾਰਨ ਨੂੰ ਤੁੱਕਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲੜਕਾ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਅਗਰ ਟਵਿਨਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਲੜਕਾ ਅਤੇ ਲੜਕੀ ਹੋਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਸਕੂਲ ਮੈਂ ਐਸੀ ਕਭੀ ਮਤਲਬ ਨੌਬਤ ਐਸੀ ਕਿਉਂ ਆਈ ਥੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਆਪਕੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿਆ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੀ ਨੌਬਤ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਗੋਂ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਦੇ ਆਪ ਯਹਾਂ ਸੇ ਆਓ ਹਮ ਆਪਕੋ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਦੇਂਗੇ ਆਪਕੀ ਸਭ ਕੁਛ ਫਰੀ ਹੋਗਾ ਦੂਜੇ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕਦੀ ਨੌਬਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਅੱਛੀ ਸੀ ਗੇਮ ਹੈ ਨਾ ਸਹੀ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ ਆਗੇ ਆਪਕਾ ਮਤਲਬ ਅਬ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨਸ ਕਿਆ ਹੈ ਆਪਕੇ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨਸ ਬਸ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਹਰ ਨਾਲ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਦਾਣਾ ਪਾਣੀ ਚੱਲਿਆ ਲਾਈਫ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਸ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਰੇਡੀਓ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਸ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਸ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਚਲੋ ਕੁਛ ਰੱਬ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਜੀ ਤਮਾਮ ਜਿੰਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀਜ਼ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿੱਖ ਕੇ ਨਿਚੋੜ ਕੱਢੇ ਆ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀ ਕੇ ਨਿਚੋੜ ਕੱਢਿਆ ਉਹ ਇਹੀ ਕੱਢਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੇਖੇ 'ਚ ਲਾ ਲਈਏ ਕੋਈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਉਦੋਂ ਬਾਲਕਨੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋਈਏ ਥੱਲੇ ਨਾ ਬੈਠੇ ਹੋਈਏ ਰੱਬ ਬਾਲਕਨੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਚੰਗੀ ਸੀਟ ਮਿਲੀ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਰੱਬ ਕਹੇ ਕਿ ਹਾਂ ਠੀਕ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਰੱਬ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜੇ ਉਹ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਲੁਤਫ ਉਠਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ
कि वह प्यार की है, वह खिच की है परमात्मा की। उस चलो वह भी रब रब की कृपा ना ही वह होना, यह भी कृपा ना ही होया, वह भी कृपा ना ही होना। तो ऑल द बेस्ट आपके फ्यूचर के लिए, जो भी आपके प्लान्स है, जो भी आपने बताया यहाँ पे, ठीक है। थैंक यू, बहुत ही अच्छा लगा आपसे बातचीत करके, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। मैं ना इंटरव्यू जो तो खत्म करता हूँ ना, एक गल कहना हूँ ना कि अज आप इंटरव्यू नू इत्थे पॉज करते हैं। ओके, अगली बार मुलाकात होएगी, गल्लां नू अग्गे तुरांगे। सो अज भी आप अपनी गल्लां नू इत्थे पॉज ही कर दे, ठीक है। थैंक यू सो मच, सत श्री अकाल। ओके।